अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूँ रमनाज और आप देख रहे हैं कुकिंग एंड व्लॉग विद रमनाज। तो व्यूवर्स, आज आपको हम बहुत ही ज़बरदस्त सा जूस बनाना बताएंगे, जिसके लिए एक पुरानी सी आप कढ़ाई ले लें। उसमें आप 1 केजी जो है आम डालें और 2 कैरियाँ जो अम्बियाँ होती हैं 2, वो काट के अच्छी तरह से इनके क्यूब बना के वो डालें। तो जी फिर इसके अंदर हम 1 गिलास पानी का डालेंगे और इसको तकरीबन हम 10 मिनट के लिए पकाएंगे। अच्छी तरह से इसको कुक करेंगे और फिर जब ये अम्बियाँ और आम जो है ना वो अच्छी तरह से हमारे गल जाएंगे तो एक मैशर की मदद से हम इसको मैश कर लेंगे। और अगर इससे मैश नहीं होते, मेरे से इसे मैश नहीं हुए थे इससे, फिर मैंने इसको ब्लेंडर जग में डाल के तो ब्लेंड कर लिया था और इसकी प्योरी बना ली थी। फिर इसके अंदर हम 1 किलो जो है वो चीनी डालेंगे और इसको हम पकाएंगे मज़ीद तकरीबन 10 मिनट के लिए। इसके अंदर 1 गिलास या 2 गिलास आप पानी डाल सकते हो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक। तो इसको हम पकाएंगे चीनी डिज़ोल्व होने तक, तकरीबन 10 मिनट लग जाएंगे। टोटल इसको 20 मिनट लगेंगे हमें बनाने में। और अगर आम का कलर जो है वो बिल्कुल हल्का हो तो आप इसके अंदर येलो फूड कलर जो होता है ना वो आप डाल सकते हो, लिक्विड जेल या पाउडर फॉर्म में जो भी हो आप डाल सकते हो। तो व्यूवर्स, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले देखने को मिले, जो कि बिल्कुल ही फ्री है। जब हम इसको पकाएंगे तो ये जो है ना ट्रांसपेरेंट जैसा होता है ना वैसा हो जाएगा चीनी और हमारा जो है ना पल्प आम का। और इसके ऊपर जो जितनी भी झाग आएगी ना हम इसको उतार लेंगे चम्मच की मदद से। और फिर जो है ना आपका साफ़ शफाफ जो है ना शरबत वो आपका रेडी हो जाएगा। आपको बाज़ार से लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, घर में बनाएं बहुत ही इजी तरीके के साथ और अपने बच्चों को इस गर्मियों में ज़रूर इंजॉय करवाएं। और गेस्ट के लिए भी आप बना सकते हो। इतना मज़े का ये बनेगा, आप यकीन नहीं करेंगे कि ये कोई डिब्बे वाला फ्रूटियन जूस है या आपने घर पे इसको तैयार किया है। मेरी पहले भी एक वीडियो है यूट्यूब पे, आप मेरे चैनल पे जाके उसका विज़िट भी कर सकते हो और मैं उसका लिंक जो है ना आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी, तो आप उसको भी चेक कर लीजिएगा। और जूस हमारा रेडी हो गया था तो मैंने उसको जग में डाल लिया था। अभी थोड़ा हल्का गर्म ही है तो मैंने फिर जग के अंदर जो है ना इसको डाल लिया। हम ग्लासेस के अंदर बर्फ़ डालेंगे, आइस क्यूब डालेंगे और फिर उसके अंदर हम थोड़ा थोड़ा जूस डालेंगे और ऊपर से इसके पानी हम डालेंगे तो हमारा जूस जो है ना बिल्कुल रेडी हो जाएगा। आप इसको किसी भी बॉटल में डाल के इसको आप 3 महीने तक यूज़ कर सकते हो आराम से। अगर आप ज़्यादा देर तक इसको सेव करना चाहते हो तो आप इसके अंदर थोड़ी सी टाटरी भी डाल सकते हो। तो मैंने जो है ना सिंपल बनाया है, ऐसे ही, कोई केमिकल कोई टाटरी वगैरह नहीं डाली इसके अंदर। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर किया करें ताकि किसी और का भी भला हो जाए। और ये वीडियो शेयर करना, बताना किसी को, ये सदका जारिया है। तो सदका जारिया समझ के मेरी वीडियो को ज़रूर शेयर किया करें आगे। तो देखें माशाल्लाह से हमारा जो जूस है ना वो हो गया रेडी अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत ही ज़बरदस्त बना है और मज़े का इतना कि बता नहीं सकते कि ये घर में बनाया है या बाज़ार का लिया आपने। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे इसका फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा। आप सबको मेरी रेसिपी कैसी लगती हैं ज़रूर बताइएगा कमेंट में। तो मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।